24 राजस्थान में आपका स्वागत है। मैं हूं भारती दास। नजर डालते हैं इस वक्त की खास खबरों पर। केशवरायपाटन रेलवे स्टेशन पर सैकड़ों युवकों ने किया हंगामा। ट्रेन लेट होने से परीक्षा देने से वंचित हुए सैकड़ों युवा, जिसके चलते युवकों का फूटा आक्रोश। दिल्ली मुंबई रेलवे लाइन पर स्थित केशवरायपाटन रेलवे स्टेशन पर कोटा में परीक्षा देने जा रहे युवकों ने जमकर हंगामा किया। पटरियों पर लेट गए और कोटा जयपुर पैसेंजर को करीब 1 घंटे तक रोके रहे। आपको बता दें कि छात्र ट्रेन में सवार होकर कोटा लैब असिस्टेंट और रिजर्व पुलिस बल की परीक्षा देने जा रहे थे। ट्रेन में करीब 1000 से अधिक छात्र बैठे थे। ट्रेन को सुबह 6 बजे कोटा पहुंचना था, लेकिन ट्रेन केशवरायपाटन में ही करीब 11:40 पर पहुंची। इससे ट्रेन में सवार छात्रों का गुस्सा फूट पड़ा। वहीं केशवरायपाटन रेलवे स्टेशन पर नीचे उतर आए और ट्रेन को रोक दिया। छात्र ट्रैक पर जमा हो गए। उन्होंने ट्रेन को आगे बढ़ने ही नहीं दिया। बाद में स्थानीय स्टेशन प्रशासन ने कोटा जीआरपी और केशवरायपाटन थाना पुलिस को दी सूचना। वहीं पुलिस ने मौके पर पहुंचकर हंगामा कर रहे छात्रों को खदेड़ा, तब जाकर कोटा जयपुर पैसेंजर आगे बढ़ सकी। यहां हंगामा कर रहे छात्रों ने बताया कि ट्रेन के देरी से पहुंचने के कारण सभी छात्र परीक्षा देने से वंचित रह गए। इस कारण उनकी परीक्षा छूटने के कारण उनके द्वारा कुछ देर ट्रेन को केशवरायपाटन रेलवे स्टेशन पर रोका गया था। आरपीएफ और जीआरपी ने समझाइश के बाद में ट्रेन को रवाना कर दिया था। स्थानीय पुलिस ने उनको सहयोग किया था।